हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल महाकालेश्वर एंड गेम में। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आज मैं बात करने जा रहा हूँ श्याम नारायण पांडे द्वारा रचित महाकाव्य हल्दी घाटी का सप्तदश सर्ग पढ़ने जा रहा हूँ। सग फागुन था, शीत भगाने को माधव की उधर तैयारी थी, बैरी निकालने को निकली राणा की इधर सवारी थी। थे इधर लाल वन के पलाश थी, लाल अबीर गुलाल लाल, थे इधर क्रोध से संगर के सैनिक के आनंद लाल लाल। उस ओर काटने को चले खेत कर में किसान हथियार लिए, अरिकंठ काटने चले भी इस ओर प्रखर तलवार लिए। उस ओर आम पर कोयल ने जादू भर कर बंसी द्रेरी, इस ओर बजाई वीरवती राणा प्रताप ने रणभीरी। सुनकर भेरी का नाद इधर रण करने को सहजा, बाज चला लेकर नंगी तलवार इधर रणधीरों का सिरताज चला। दोनों ने दोनों को देखा, दोनों की थी उन्नत छाती, दोनों की निकली एक साथ तलवार म्यान से बल खाती। दोनों पग पग बढ़े चले वीर अपनी सेना की रज लिए, कोई गज लिए बढ़ा कागे, कोई अपना वर बज लिए। सुन सुन मारू के भैरो रव, दोनों दल की मुठभेड़ हुई, हर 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 कर पिल गए पड़े वीर, बैरी सेना की भेड़ हुई। उनकी चोटी में आग लगी, अर्जुन देखते ही आगे, जाके पिछले रण के कुंटल उनके उर के साहस जागे। प्रलयंकर हंगर वीरों को जो मुगल ही मिला, वह सब मिला, बैरी से हल्दी घाटी का बदला लेने का समय मिला। गज के कराल किलकारों से, है के हिन हिन हुंकारों से, बाजों के रौ ललकारों से भर गया गगन टंकारों से। पन्नत समूह में गरुण सदिश, तृण में विकराल किसनु सदिश, राणा भी रण में कूद पड़ा घन अंधकार में भानु सदिश। राणा है कि ललकार देख, राणा की चल तलवार देख, देवीर समर में भी कांप उठा, अभिराम वार पर वार देख। क्षण क्षण प्रताप का गर्जन सुन, सुन सुन भीषण रौबाजों के, अरे कफन कांपते थे थर थर घर में भयभीत बजाने को। आगे अरिमुंड चबाता था राणा है तीखे दांतों से, पीछे मितराजी लगाता था वह मार मार कर लातों से। अवनी पर पैर न रखता था, अंबर पर वही घोड़ा था, नभ से उतरा अरिभाग चले, चेतक का असली जोड़ा था। अरिदल की सौ सौ आंखों में उस घोड़े को गढ़ते देखा, नभ पर देखा भूपत देखा, बैरी दंड में लड़ते देखा। वह कभी अचल सा अचल बना, वह कभी चपल तीर बना, जम गया कभी वह सिमट गया, वह दौड़ा दौड़ा उमर समीर बना। नाहर समाज जंगी गज पर वह कूद कूद चढ़ जाता था, तापोसी अरि को कूद घोड़े आगे बढ़ जाता था। यदि उसे किसी ने रोक दिया वह महाकाल का काल बना, यदि उसे किसी ने रोक दिया वह महाब्याल विकराल बना। राणा को लिए अकेला ही रण में दिखलाई देता था, ले लेकर अरि के प्राणों को चेतक का बदला लेता था। राणा उसके ऊपर बैठा जिस पर सेना दीवानी थी, कर में हल्दी घाटी वाली वही तलवार पुरानी थी। है गज सवार के सिर को थी वह तमक तमक कर काट रही, वह रुंड मुंड से भूतल को थी चमक चमक कर पाट रही। दुश्मन के अत्याचारों से जो उजड़ी भूमि बिचारी थी, नित उसे सींचती सोने से राणा की कसें दुरारी थी। वह बिजली सी चमकी चमचम, फिर मुगल घटा में तीन हुई, वह छप छप करती थी निकली, फिर चमकी छिपी विलीन हुई। फुफुपा कर भुजंगिनी सी करती, खच खच सेना के पार गई, अरिकंठों से मिलती जुलती, इस पार गई उस पार गई। वह पीकर खून उगल देती, मस्ती से रण में घूम घूम, और सिर उतार कर खा जाती वह मतवाली सी झूम झूम। हाथी है तन के सोड़ित की, अपने तन में मल कर रोली, वह खेल रही थी संगर में सहबाज वाहिनी से होली। वह कभी श्वेत अरुणाभ कभी थी रंग बदलती, क्षण क्षण में गाजर मूली की तरह काट कर सिर बिछा दिए रण प्रांगण में।
या हाल देख बैरी सेना दुबेर समर से भाग चली। राणा प्रताप के वीरों के उनमें हिंसा की आग जली। लेकर तलवार अपाइन तक निकिन का पीछा कर केसरिया झंडा गाड़ दिया राणा ने अपना गढ़ पाकर। फिर नदी बाढ़ सी चली चुमू रणमत उमड़ती कुंभलगढ़। तलवार चमकने लगी तुरंत उस कठिन दुर्ग पर सत्वर चढ़। गढ़ के दरवाजे खोल मुगल थे भाग निकले पर फेर लिए। अब्दुल के अभिमानी दल को राणा प्रताप ने घेर लिए। इस तरह काट काट सिर बिछा दिए सैनिक जन ने लेकर कृपान। यो मटर काट कर खेतों में जिस तरह बिछा देते किसान। मेवाड़ देश की तलवारें अरिरक्त स्नान से निखर पड़ी। कोई जन भी जीता ना बचा, लाशों पर लाशें बिखर पड़ी। जय पाकर फिर कुंभलगढ़ पर राणा का झंडा फहरा उठा। वह चपल लगा देने ताड़न अरिका सिंहासन ठहरा उठा। फिर बड़ी आग की तरह प्रबल राणा प्रताप की जनसेना गढ़ पर गढ़ ले बढ़ती थी। वह आधी सी सनसन सेना। वह एक साल ही के भीतर अपने सब दुर्ग किले लेकर रणधीर वाहिनी गरज उठी बैरी उनकी चिंता लेकर। मेवाड़ हंसा फिर राणा ने जय ध्वजा किले पर फहराई। माधुल पहुँचकर राणा की समोद फूल सी मुस्काई। घर घर नौ बंधन वार बधे बाजे सहनाई के बाजे। जल भरे कलश दरवाजे पर आए सब राजे महाराजे। मंगल के मधुर राग गीत मिल मिलकर सतियों ने गाए। गायक ने विजय गान सुरता जन पर मधु बरसाए। कवियों ने अपनी कविता में राणा के यश का गान किया। भूपों ने मस्तक नवा नवा सिंहासन का सम्मान किया। धन दिया गया सिंह भिखमंगों को अभिराम भोज पर भोज की दिया हुआ। दीनों को नूतन वस्त्र मिले वर्षों तक उत्सव रोज हुआ। वे विश्ववंद के हे करुणाकार तेरी लीला अद्भुत पा। मिलती ना विजय यदि राणा का होता ना कहीं तू मददगार। तू छित में पावक में जल में नभ में मारुत में वर्तमान। तू अजपा में जग की सांसें कहती सोहू तू है महान। इस पुस्तक का अक्षर अक्षर प्रभु तेरा ही अभिराम धाम। हल्दी घाटी का वर्ण वर्ण कह रहा निरंतर राम राम। पहले सृजन के एक पीछे तीन तू अभिराम है। तू विष्णु तू शंभु तू विद अनंत प्रणाम है। जल में अजन्मा तो करो से बीज बिखराए गया। इस चराचर सृजन कटा तू सदा गया गाया गया। तू हार सूत समान सब में एक सा रहता सदा। तू सृष्टि करता पालता संहार करता सर्वदा। स्त्री पुरुष तन के भाग दो फल सकल करुणा दृष्टि के। वही बने माता पिता उत्पत्ति वाली सृष्टि के। तेरी निशा जो दिवस सोने जागने के वे बने। वे प्राणियों के प्रलय है उत्पत्ति क्रम से बने है बने। तू विश्व योनि अयोनि है। तू विश्व का पालक प्रभु। तू विश्व आदि अनादि है। तू विश्व संचालक प्रभु। तू जानता निज को तथा निज सृष्टि है करता स्वयं। तू सत्य है अतएव अपने आप को हरता स्वयं। द्रव अकठिन इंद्रिया गाह और अगाह लघु गुरु युक्त है। आदिमादि में है कार्य कारण व और उनमें से मुक्त है। आरंभ होता तीन स्वर से तू वही ओंकार है। फल कर्म जिनका स्वर्ग मुख है तू ही वह अभिकार है। जो प्रकृति में रत है मुझे वो तत्व वेदता कह रहे। फिर प्रकृति दृष्टा भी तुझी को ब्रह्म वेदता कह रहे। तू पितृगण का भी पिता है राम राम हरे हरे। दक्षादि का भी सृष्टि करता और पर से भी परे। तू हव्य होता भोग्य भोक्ता तू सनातन है प्रभु। तू वेद्य ज्ञाता ध्याय जाता तू पुरातन है प्रभु। हे राम हे अभिराम तू कृत कृत्य कर अवतार से। दबती निरंतर जा रही मेदनी अधिभार से। राणा सदिश तू शक्ति दे जननी चरण अनुरक्ति दे। या देश सेवा के लिए ज्यादा सदिश तू भक्ति दे। हेलो फ्रेंड्स, ये आखिरी सर्ग है अष्टदश सर्ग।
परिशिष्ट या एक लिंग का आसन है, इस पर न किसी का शासन है। नित्सयक रहा कमलासन है, या सिंहासन है सिंहासन है। या सम्मानित अधिराजों से अर्चित है राज, समाजों से इसके पद रज पूछे जाते। भूपो सिर के ताजों से इसकी रक्षा के लिए हुई कुर्बानी, पर कुर्बानी है राणा तू इसकी रक्षा कर। या सिंहासन अभिमानी है, खिलजी तलवारों के नीचे थरथरा रहा था अवनी तल। वह रत्न सिंह था रत्न सिंह, जिसके कर दिया उसे शीतल। मेवाड़ भूमि बलवेदी पर होते बल, शिशुंद्र निवास के गोरा बादल। रण कौशल से उज्जवल पन्ने इतिहासों के, जिसने जौहर को जन्म दिया वह वीर पद्मिनी रानी है। राणा तू उसकी रक्षा कर, या सिंहासन अभिमानी है। मुंजा के सिर से सोड़ित जिसके भाले की प्यास बुझी, हम मीर वीर वाथा जिसकी असबैरी उर के पार जुझी। प्रण किया वीर व चूड़ा ने जननी पद सेवा करने का, कुंभा ने भी व्रत ठान लिया रत्नों से आंचल भरने का। वह वीर वीर भूमि रजपूती की राजधानी है। राणा तू इसका रक्षा कर, या सिंहासन अभिमानी है। जयमल ने जीवन दान किया, पत्ता ने अर्पण प्राण किया। कल्ला ने इसकी रक्षा में अपना सब कुछ कुर्बान किया। संगा को 80 घाव लगे, मरहम पट्टी थी आंखों पर, तो भी उसकी अस बिजली सी फिर गई छपाछप लाखों पर। अब भी करुणा की करुण कथा हम सबको याद जबानी है। राणा तू इसकी रक्षा कर, या सिंहासन अभिमानी है। क्रीड़ा होती हथियारों से, होती थी केली कटारों से। असिधार देखने को लगती, उंगली कट जाती थी तलवारों से। हल्दी घाटी का भौरव बट रंग दिया था खूनों से। जननी पद अर्चन किया गया जीवन के विक्रम प्रसूनों से। अब तक उस भीषण घाटी के कण कण की चढ़ी जवानी है। राणा तू इसका रक्षा कर, या सिंहासन अभिमानी है। बेलों में रण झंकार अभी, लटकी कटकी में तलवार अभी। भोलेपन में ललकार अभी, आंखों में है अंगार अभी। गिरवर की उन्नत श्रृंगों पर तरुके मेवे आहार बने, इसकी रक्षा के लिए शिखर थे राणा के दरबार बने। जावर माला के गहर में अभी तो निर्मल पानी है। राणा तू इसकी रक्षा कर, या सिंहासन अभिमानी है। चूंडावत ने तन भूषित कर, युवती के सिर की माला से। खलबड़ी मचा दी मुगलों में अपनी भीषण भाला से। घोड़ों को गज पर चढ़ा दिया, मत मारो मुगल पुकार हुए। फिर राज सिंह चूंडावत से औरंगजेब की हार हुई। वह चारुमती रानी थी जिसकी चेरी बनी लानी है। राणा तू इसकी रक्षा कर, या सिंहासन अभिमानी है। कुछ ही दिन बीते, फतेह सिंह मेवाड़ देश का शासक था। वह राणा तेज उपासक था, तेजस्वी था अरिनाशक था। उसके चरणों को चूम लिया, कर लिया समर्चन लाखों ने। टकटकी लगा उसकी छवि को देखा कजन की आंखों ने। सुनता हूँ उस मर्दाने की दिल्ली की अजब कहानी है। राणा तू इसकी रक्षा कर, या सिंहासन अभिमान। तुमसे चूड़ा सा त्याग भरा, बापा कुल का अनुराग भरा। राणा प्रताप सा राग रग में जननी सेवा का राग भरा। अगणित सोनित से सिंचित, या सिंहासन का स्वामी है। भोपाल का भोपाल अब है, राणा पथ का तू गामी है। दुनिया कुछ कहती सुन ले, या दुनिया तो दीवानी है। राणा तू इसका रक्षा कर, या सिंहासन अभिमानी है। हेलो फ्रेंड्स, आज इसका महाकाव्य हल्दी घाटी ख़त्म हो गया है। बहुत ही वीर रस से परिपूर्ण यह कविता थी। इस महाकाव्य को पढ़ने से आप लोग पूरा इस महाकाव्य को मैं इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैंने पूरा पढ़ा है और इसको आप लोग भी पूरा सुने। बहुत ही वीर रस से परिपूर्ण कविता है। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। हर हर महादेव, जय महाकाल।